दोस्तों, जब से मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत हुई है कफ सिरप के बाद, तो बहुत ही पेरेंट्स बहुत ही ज़्यादा घबरा गए हैं, बहुत ही परेशान हो रहे हैं। बहुत सारे पेरेंट्स आज आए थे और मेडिसिन्स लेने अपने बच्चों को, और मुझसे पूछ रहे थे कि हमारे रिलेटिव हैं, ये हैं, वो सब सोचते हैं कफ सिरप देना ठीक है कि नहीं है। आपको बताऊँ कि बहुत इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना कि बच्चों में कफ, कोल्ड, कोराइज़ा होना बहुत ही कॉमन बात है, क्योंकि बच्चों का इम्यूनिटी थोड़ा-सा वीक होता है और जैसे ही वेदर चेंज होता है या कोई नॉर्मल इन्फेक्शन भी होता है, तो उनको सबसे पहला सिम्पटम रेस्पिरेटरी में कफ, कोल्ड, कोराइज़ा हो जाता है। आपको बहुत ही घर पे मैं बेसिक डिफरेंशिएशन बता रहा हूँ। बच्चों में 2 तरह से इन्फेक्शन होता है रेस्पिरेटरी का। एक होता है अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, जिसमें हमारा थोड़ा-सा लैरिंग्स, थ्रोट और नेज़ल सिप्टम और ये थ्रोट वाला जो एरिया है ये इन्फेक्ट होता है। और होता है लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जिसमें हमारा फेफड़ा, लंग्स कंजेशन, ये सब, ब्रोंकाइटिस, ऐसा लोअर रेस्पिरेटरी में इन्फेक्शन होता है। अगर बेसिक क्या होता है कि नॉर्मली बच्चों में 2-3 दिन जो इन्फेक्शन होता है स्टार्टिंग में, वो होता है अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। इसी समय हमें समझ जाना चाहिए कि दिस इज द अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, और अगर हम इसमें बहुत ज्यादा अवेयर हैं तो बहुत ही इजीली ठीक हो जाता है, कोई जरूरत नहीं पड़ता है। आप बेसिकली किसी होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाइए, नॉर्मली बात करिए, अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, ठीक हो जाएगा। लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में थोड़ा सा लंग्स कंजेशन हो जाने की वजह से थोड़ा सा मेडिकेशंस की जरूरत पड़ती है। आपको डिफरेंशिएट कैसे करना है कि मेरे बच्चे को अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है कि लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है। उसमें बहुत सारे सिम्टम है, लेकिन मैं बेसिक सिम्टम बता दूं जो नंबर आप रेस्पिरेटरी रेट से आप समझ सकते हैं। नॉर्मली बच्चों में अगर 5 साल या 3 से 4 साल के बच्चे हैं, उनमें नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट 25 से 30 नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट हो सकती है, सांस लेने की रेट 1 मिनट में। अगर आपके बच्चे को 40 से या 40 से ज्यादा बार रेस्पिरेटरी रेट, अगर आपके बच्चों को ब्रीदिंग डिफिकल्टीज हो रही हैं, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, उसकी रेस्पिरेटरी रेट बढ़ी हुई है, वो लगभग 40 से ज्यादा 1 मिनट में बार में सांस ले रहा है, इसका मतलब है उसको लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो गया है। सांस लेने में आवाज आ रही है, 40 से ज्यादा बार सांस ले रहा है, बहुत जल्दी जल्दी ब्रीदिंग कर रहा है बच्चा, तो वो लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन आपको समझना है। इसमें भी आप किसी अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाइए, आपकी टोटलिटी बना के दवा देगा। तो याद रखना, अपर रेस्पिरेटरी में बिल्कुल नहीं घबराना है कि तुरंत आपने कफ सिरप देना शुरू कर दिया। लोअर में थोड़ा सा रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में जब ब्रीदिंग रेट बढ़ जाए, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर को दिखा लीजिए। थैंक यू सो मच।